नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू द स्टडी पावर। इस वीडियो हम देखेंगे राजस्थान RSMSSB LDC 2018 का रिजल्ट आ चुका है। उसकी टाइपिंग डेट क्या कुछ होने वाली है वो मैं इसमें बताने वाला हूँ। रिजल्ट में क्या कुछ कट ऑफ गई है, कैसे आपको रिजल्ट चेक करना है, वो सारा मैं डिटेल इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए और हमारे साथ बने रहिए। तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करें उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि राजस्थान के किसी भी एग्जाम के रिगार्डिंग सारी अपडेट आपको हमारे चैनल पे मिलती है। तो सब्सक्राइब कीजिए और अप टू डेट रहिए आने वाले सभी एग्जाम्स के बारे में। तो आप देखें तो ये RSMSSB बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है जो मैंने खोली है। इसका लिंक आपको नहीं पता तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आप देखेंगे इसके लेटेस्ट न्यूज़ में यहाँ पे आप देख सकते हैं ये RSMSB बोर्ड की जो LDC की जो भर्ती थी उसके रिजल्ट के रिगार्डिंग इन्होंने नोटिस डाला है। यहाँ पे नहीं तो आप यहाँ पे रिजल्ट वाले सेक्शन में भी क्लिक करेंगे तो आपको ये पूरा पेज खुल जाएगा इसका। तो ऊपर ही ऊपर ये रिजल्ट की शो कर रहा है कि 7 मार्च को ये रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक PDF डाउनलोड होगी जो मैंने आपको पहले ही डाउनलोड कर रखी है। तो आप देख सकते हैं 7 मार्च को ये रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है। ये सारे रोल नंबर्स हैं। तो आप देखें तो इसमें 12,456 पोस्ट थे टोटल। तो उनके लिए भर्ती की गई थी। ये 4 चरणों में हुई थी, 4 दिनों में हुई थी, अगस्त और सितंबर महीने में। तो आप देखिए इसमें अपना रोल नंबर देख सकते हैं। जिन जिन का मतलब सिलेक्शन हुआ है सभी ने अपना रोल नंबर, यहाँ पे PDF का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा जिससे आप इसमें सर्च कर सकते हैं अपना रोल नंबर। तो आप देखें ये कट ऑफ गई है, जनरल की 122 गई है, फीमेल्स की 108 गई है जनरल में, और ये सारी जनरल की कट ऑफ है तो 122 जनरल की कट ऑफ गई है। और OBC की बात करें तो OBC में गई है 115 फॉर जनरल कैंडिडेट्स। मतलब OBC में जो जनरल हैं फीमेल्स की जो 95 गई है। और आप देखें SC ST की तो SC की गई है 92 और ST की गई है 77। तो ये उनकी कंप्लीट अपडेट है। फीमेल्स की अलग है, विडो की अलग है, डाइवोर्स्ड वालों की अलग है। ये सारा रिजर्वेशन के हिसाब से इनकी कट ऑफ दी गई है। तो आप अपना चेक कर सकते हैं। इसमें एक्स सर्विस मैन, सारा एक्स आर्मी मैन, उन सब का दे रखा है। और ये अनुसूचित क्षेत्र के अलग से उन्होंने दे रखा है, उसकी अलग कट ऑफ है। तो इसका भी आप अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। तो उसकी कट ऑफ ये है, 80 मार्क्स गई है जनरल की और 71 गई है SC की और 71 ही गई है ST की। तो ये आप इस तरह से अपना चेक कर सकते हैं। दोनों रीजन्स में से अप्लाई, मतलब दोनों रीजन्स की कट ऑफ अलग अलग है तो आप उस हिसाब से अपना देख सकते हैं। तो आपको अभी इस टाइपिंग होगी तो उसका कंप्लीट वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर रखा है कि कैसे आपको 100 में से 100 मार्क्स स्कोर करने हैं। तो उसका कंप्लीट डिटेल कैसे आपको मतलब टाइपिंग करनी है, कैसे क्या प्रैक्टिस करनी है, वो कंप्लीट डिटेल्स मैंने इस वीडियो में डिस्कस की है। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप उसको हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो अभी आप देखें तो आपकी टाइपिंग डेट कब रहने वाली है, तो आप मोस्ट प्रोबेबली ये 2nd वीक ऑफ अप्रैल रहेगी, क्योंकि अभी देखें तो आप एक मतलब हफ्ते भर में आपके हफ्ते 2 हफ्ते में आपका ये टाइपिंग डेट का डिक्लेयर होने का है। क्योंकि उन्होंने उस नोटिस में भी कहा है कि वो अलग से उसका नोटिस डिक्लेयर करेंगे। जैसे आप इसमें पढ़ेंगे तो वो उन्होंने अभी 3 गुना पास किए हैं और इन्होंने कहा है कि परीक्षा के द्वितीय भाग हेतु सफल घोषित किए गए अभ्यर्थियों के रोल नंबर नहीं, ये यहाँ से आप देखेंगे इस क्रम में उचित 3 गुना पास किए गए हैं और उसके लिए अलग से बोर्ड की वेबसाइट पर सूचित किया जाएगा। मतलब उसके टाइपिंग का नोटिस अलग से आएगा। तो उसके अभी आप देखें तो उसको आने में हफ्ता भर तो लग ही जाएगा और हफ्ते भर बाद में जब ये नोटिस आएगा तो ये इसकी डेट्स के लिए भी वो थोड़ा टाइम देंगे स्टूडेंट्स को। तो ये मोस्ट प्रोबेबली आपके 1st या 2nd वीक ऑफ अप्रैल में होगा। मार्च में होने के इसके चांसेस बहुत कम है। तो आप इसके अपनी टाइपिंग की प्रैक्टिस रखिए। रिजल्ट आ गया इसका मतलब ये नहीं है कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो गया। अभी 2nd स्टेज बाकी है, उसमें भी आप देखेंगे तो 25 मार्क्स की हिंदी की टाइपिंग है, फिर 25 मार्क्स का ही इसको स्किल टेस्ट है आपका। उसी तरह से 25 मार्क्स की इंग्लिश की टाइपिंग और स्किल टेस्ट है। तो उसके भी मार्क्स इसके ओवरऑल मेरिट में काउंट होंगे, तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसमें अगर आपके मार्क्स कम है तो आप उसमें मेहनत करके अपने मार्क्स बढ़ा सकते हैं और सिलेक्शन सिक्योर कर सकते हैं। तो आप अभी टाइपिंग में लगे रहिए, क्योंकि दोनों की टाइपिंग है तो उसमें दोनों को टाइपिंग में आपको टाइम देना पड़ेगा। तो इसलिए ये टाइम आप देखें तो बहुत कम है आपके लिए। तो अभी जिन्होंने स्टार्ट नहीं किए वो अभी भी स्टार्ट करेंगे तो अच्छा मतलब एवरेज मार्क्स तो लेके आ ही सकते हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली 1st या 2nd वीक में आपकी टाइपिंग्स होने स्टार्ट हो जाएगी। तो अभी उसका नोटिस भी आप देख सकते हैं, हफ्ते भर में इसका नोटिस आ जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि अब जब भी इसकी टाइपिंग डेट आएगी, कुछ उसका नई अपडेट होगी तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर अपडेट मिलेगी उसके बारे में। तो सब्सक्राइब कीजिए और अप टू डेट रहिए आने वाली सभी वीडियोज़ के बारे में। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।